यहाँ फ्रिक्शन होने के कारण फ्रिक्शनल साउंड जनरेट होना शुरू हो जाता है जस्ट बिफोर ऑफ सिस्टोलिक ड्यूरेशन। जैसे ही स्टार्ट होना होगा और जैसे ही ब्लड यहां पहुंचेगा तुरंत के तुरंत फ्रिक्शनल साउंड आना शुरू हो जाएगा। जैसे ही ब्लड यहां पहुंचेगा फ्रिक्शनल साउंड शुरू हो जाएगा, फ्रिक्शनल साउंड आएगा। तो फ्रिक्शनल साउंड कब आता है? सिस्टोलिक पीरियड से जस्ट बिफोर। ये सिस्टोलिक पीरियड है, तो जस्ट बिफोर ऑफ सिस्टोलिक पीरियड यहां बिल्कुल जैसे ही सिस्टोलिक पीरियड खत्म शुरू होना होगा फ्रिक्शनल साउंड आ सकता है। यह है फ्रिक्शनल साउंड। और ये फ्रिक्शनल साउंड कैसे होता है? फ्रिक्शनल साउंड कैसे आता है? कॉन्ट्रैक्शन अगेंस्ट स्टिफ, कॉन्ट्रैक्शन अगेंस्ट दो तीन चीजें हैं। एक तो यहां का एरिया अगर स्टिफ हो जाए, ऑर्टा स्टिफ हो, तो इसके खिलाफ ब्लड को पंप करने में भी दिक्कत आएगी, तो ज्यादा फ्रिक्शन होगा, दूसरा अगर वेंट्रिकल स्टिफ हो जाए, पूरा का पूरा वेंट्रिकल स्टिफ हो, टाइट हो जाए, तो एट्रियम से ब्लड जल्दी नहीं आ पाएगा, तो एट्रियम को ज्यादा प्रेशर जनरेट करना पड़ेगा, तो फ्रिक्शन जनरेट होगा। तो ये सब क्या है? ये सब फ्रिक्शनल साउंड है और ये स्टिफनेस के कारण आता है। वेंट्रिकुलर स्टिफनेस या ऑर्टिक स्टिफनेस, ऐसे साउंड जो आते हैं इनको हम लोग कहते हैं S4। इनको हम लोग क्या कहते हैं? ये है फ्रिक्शनल साउंड S4। ये है फ्रिक्शनल साउंड, वॉइस म्यूट करो तुम लोग। ये है फ्रिक्शनल साउंड S4। तो S3 नॉर्मली कब आ सकता है? कब हम इसको नॉर्मल माने और कब हम इसको एबनॉर्मल माने? S3 को अगर एज 35 ईयर से कम हो और S3 आ रहा हो किसी में, तो उसको हम लोग क्या मानेंगे? नॉर्मल या एबनॉर्मल? लेस देन 35 ईयर एज हो तो S3 नॉर्मल माना जाएगा, और अगर मोर देन 35 ईयर पर S3 आएगा तो पैथोलॉजिकल है। S4 की कहानी उल्टी है। S35 ईयर्स के बाद अगर आता है तो हम लोग S4 को नॉर्मल मान लेते हैं, लेकिन अगर 35 ईयर से पहले आना शुरू होता है तो इसको हम लोग पैथोलॉजिकल मानते हैं। तो नॉर्मली हम लोगों को S1 और S2 मिलता है। कभी कभी किसी पेशेंट में S3 और S4 आपको मिल सकता है, जिसको बाद में प्रैक्टिस करने पे आपको पता चलता है। फोकस करते हैं हम लोग S1 और S2 पे। आगे बढ़ते हैं S1 और S2 के लिए। इसमें भी S3 जो है, S3 कैसे होता है? ओवरलोडेड वेंट्रिकल से, एक्सेसिव वेनस रिटर्न से। और जो S4 है वो रिजिड वेंट्रिकल, टाइट वेंट्रिकल के कारण। पढ़ते हैं S1 के। S1 पैथोलॉजिकल S1 क्या है? अब पैथोलॉजिकल S1 क्या है? साउंड्स में अगर कोई भी ध्वनि है, कोई भी साउंड है, उसमें क्या क्या हो सकता है? S1, एक तो जो भी साउंड है वो आपको नॉर्मल वॉल्यूम से ज़्यादा लाउड सुनने को मिले, जैसे नॉर्मली लुक डुक लुक डुक लुक डुक लुक डुक ऐसे आना चाहिए। लेकिन आप जब स्टेथो रखते हैं तो लुक डुक लुक डुक
लुक डुक, तो लाउड है, S1 यहाँ लाउड है। तो कौन कौन से कंडीशन है जहां S1 लाउड हो सकता है? सबसे पहला पैथोलॉजिकल क्या है? लाउडनेस, S1 लाउड हो जाए। तो S1 लाउड होने में सबसे पहला कारण है हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो। सबसे पहला कारण है हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो क्या है? क्या है हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो? हाइपर मतलब ज्यादा, डायनेमिक मतलब मूवमेंट। तो ब्लड जब सर्कुलेशन में बहुत ही फास्ट मूव करने लग जाए, स्पीड से ज्यादा तेज मूव करने लग जाए, तो उसको हम लोग कहते हैं हाइपर डायनेमिक ब्लड सर्कुलेशन या ब्लड फ्लो। लाउड S1 हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो में आता है। अब कैसे और क्या है S1? अब फिर से आप आओ बेसिक पर। S1 कौन से वाल्व के क्लोज होने से होता है? S1 कब आता है? T1 और M1 के क्लोज होने, T1 और M1 के क्लोज होने से। अब अगर ब्लड, वही फिर से बात कि ब्लड की अगर विस्कोसिटी कम कर दी जाए तो ब्लड गाढ़ा उतना नहीं रहेगा, डाइल्यूट हो जाएगा, तो उसका जो मूवमेंट है वो बहुत ही फास्ट होगा। तो हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो कहाँ कहाँ होता है? एक तो विस्कोसिटी कम हो जाए, लेस विस्कोसिटी ऑफ द ब्लड। अब ब्लड की वो सारी बीमारियां जहां पर ब्लड विस्कोसिटी कम हो जाए, ऐसे कौन कौन से कंडीशन है जहां विस्कोसिटी कम हो सकती है ब्लड की? ब्लड का गाढ़ापन, प्लेटलेट्स कम हो जाए, प्रोटीन कम हो जाए, तो ब्लड कम विस्कस हो जाएगा, डाइल्यूट हो जाएगा, तो ब्लड हल्का हो जाएगा, सर्कुलेशन बहुत फास्ट मूव होगा, डायनेमिक, हाइपर डायनेमिक हो जाएगा। और ब्लड जब हाइपर डायनेमिक होता है, जब ब्लड फास्ट सर्कुलेट होता है, तो वॉल्व्स भी फास्ट बंद होते हैं। दूसरा, ब्लड विस्कस नहीं होता है, गाढ़ा नहीं होता है, तो जब वॉल्व्स लीफलेट्स क्लोज होते हैं तो ये इजीली क्लोज हो जाते हैं, क्योंकि ब्लड डाइल्यूट है और गाढ़ा होता है, तो पहले उस ब्लड को हटाना पड़ता है, तो उतना तेज बंद नहीं हो पाते हैं, स्ट्रॉन्ग क्लोज नहीं होते हैं। तो इससे क्या है, जब लीफलेट्स ज्यादा फास्ट, ज्यादा तेज बंद होते हैं और ब्लड सर्कुलेशन डायनेमिक सर्कुलेशन हो रहा होता है, तो लीफलेट्स भी फास्ट बंद हो रहे होते हैं। तो इससे क्या होता है, जो वॉइस है, जो साउंड है, वो लाउड हो जाता है। तो एक तो यह है कि विस्कोसिटी कम हो जाए, तो विस्कोसिटी कम होने में सबसे बड़ा कारण है एनीमिया। अगर आरबीसी कम हो जाए तो ब्लड की विस्कोसिटी कम हो जाएगी। दूसरा क्या कारण है, थायरोटॉक्सिकोसिस, जहां पर ब्लड डिमांड बढ़ जाए, थायरोटॉक्सिकोसिस, और प्रेगनेंसी और एक्सरसाइज, और कौन से कंडीशन में रेट बढ़ जाता है विस्को। एक हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो कब कब होता है? विस्कोसिटी कम हो जाए, थायरोटॉक्सिकोसिस हो, प्रेगनेंसी हो, एक्सरसाइज में, और कौन से कंडीशन में? हाँ, शंटिंग में,
और कोई कॉमनेस्ट कारण जहां पर ब्लड बहुत तेज सर्कुलेट हो रहा हो, मतलब कार्डिया बहुत तेज पंप कर रहा हो, रेट बढ़ा हो कार्डिया का। बॉडी का जब टेम्परेचर बढ़ता है फीवर में तो रेट बढ़ता है, कार्डिया का नहीं बढ़ता है। तो बॉडी के टेम्परेचर हाई होने पर भी कार्डिया का प्रेशर बढ़ जाता है, और जब कार्डिया का प्रेशर बढ़ता है और रेट बढ़ता है, कार्डियक रेट बढ़ता है, तो उसमें ब्लड क्या हो रहा है, हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो तो हो रहा होता है, बार बार पंप होता है, वो जल्दी जल्दी पंप होता है, तो हाइपर डायनेमिक है। तो टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर बॉडी में भी। दूसरा, तो ये सब कुछ कारण है जहां पर आपको हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो मिलता है। इस कंडीशन में कार्डिया का साउंड जब आप सुनने जाते हैं और उसमें S1 लाउड मिलता है, स्टूथो आप रखते हैं तो लाउड मिल सकता है, नॉर्मल से ज़्यादा तेज साउंड आपके कान में सुनाई दे सकता है। तो एक तो हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो, दूसरे और भी कुछ कारण हैं, जैसे अगर कुछ कारण ऐसे हों जहां पर, दूसरा कारण अंडरफिल्ड वेंट्रिकल्स, कुछ ऐसे अंडर फिल्ड वेंट्रिकल्स। अंडरफिल्ड वेंट्रिकल्स मतलब क्या है कि जब डायस्टोलिक पीरियड था, जैसे ये एट्रियम और ये वेंट्रिकल और यहां से ऑर्टा, तो ये वॉल्व हो गए। अंडरफिल्ड वेंट्रिकल मतलब कि जब डायस्टोलिक पीरियड है तो इस ड्यूरेशन में ब्लड 140 ml यहां फिल हो जाना चाहिए। इस 140 में से 50% पंप हो जाएगा तो एक नॉर्मल स्ट्रोक वॉल्यूम माना जाता है। और 140 का मतलब है 140 का मतलब है कि ब्लड जब यहां से फिल होना होगा तो ब्लड फिल होता चला जाएगा, ब्लड फिल होता चला जाएगा, ब्लड फिल होता चला जाएगा, और कुछ ऐसा ब्लड यहां तक भर जाएगा, और जब यहां तक भर जाएगा तो ये वॉल्व ओपन होगा और यहां से पंप हो जाएगा और ये वॉल्व क्लोज हो जाएगा। और जब सिस्टोल होना होगा, S1 इसी से में मिट्रल साउंड है, जब मिट्रल वॉल्व क्लोज होना होगा, इस सिस्टोलिक पीरियड में क्लोज होंगे, सिस्टोलिक पीरियड स्टार्ट होते ही क्लोज हो जाएंगे, तो जब इनका क्लोज होना होगा तो ये ओपन होंगे और यहां से पंप हो जाएगा। लेकिन एक बात ध्यान से सुनो, यहां पर तो ध्यान देने लायक बात है, यहाँ का स्ट्रक्चर, जो ये मिट्रल वॉल्व के लीफलेट्स हैं, अगर ये हम लोग माने कि ये रिंग है, एनुलर रिंग है, और ये लीफलेट्स हैं, और जब सिस्टोल शुरू होगा तो ये क्लोज हो जाएंगे। और अगर यहां आप ध्यान से देख रहे होंगे फिगर को, और हम लोग इसको वेंट्रिकल, हाफ वेंट्रिकल है, तो आप देख रहे होंगे कि ब्लड यहां तक भरा हुआ है नॉर्मली, दिख रहा है नहीं दिख रहा है फिगर में? नॉर्मली जब डायस्टोलिक पीरियड में अगर सही से कहा जाए तो यहां तक ब्लड फिल हो जाना चाहिए, तब हम कहते हैं कि वेल फिल्ड वेंट्रिकल। लेकिन अगर ये यहीं तक भरे और ये पूरा खाली रहे तो इसको हम लोग कहते हैं अंडर फिल्ड वेंट्रिकल। अंडर मतलब कम फिल हुआ है, पूरा भरा नहीं है वेंट्रिकल पूरे डायस्टोलिक पीरियड में। अब इसमें अंडर फिल्ड वेंट्रिकल से साउंड लाउड कैसे होगा?
अब यहां तक जब ब्लड फिल हो गया तो यहां से दूसरा वाल्व ओपन हो जाएगा, ये वाल्व ओपन होगा और ब्लड पंप हो जाएगा। और जब इसको पंप करना होगा तो ये जो लीफलेट्स हैं ये दोनों कहां चले जाएं, ऊपर आकर बंद हो जाएं। समझ में आ रही बात यहां तक? यहां तक बात समझ में आ रही है? लेकिन अब जब ये लीफलेट्स ऊपर आ रहे होते हैं, ध्यान से देना, अटेंशन प्लीज, ये जब ऊपर आ रहे होते हैं तो ये ब्लड में तैर रहे हैं। एक्चुअल में जो लीफलेट्स हैं कहां तैर रहे हैं? अगर वेल फिल्ड हो वेंट्रिकल तो लीफलेट्स फ्लोटिंग ऑन द ब्लड्स। और जब ये ऊपर आ रहे होते हैं, जब ये ऊपर आ रहे होते हैं तो ये ब्लड में तैरते हुए ऊपर आते हैं। समझ में आ रही बात? तो तब जब ये ऊपर आ रहे होते हैं नॉर्मली, तब ये ब्लड में से तैरते हुए ऊपर आते हैं और ये वेट होते हैं, भीगे हुए होते हैं ब्लड में। अब दो चीजें हैं, एक तो जब ये ब्लड गाढ़ा है और उस ब्लड में तैरते हुए आते हैं तो इनके बंद होने का जो स्पीड है वो बीच में तैरने के कारण थोड़ी कम हो जाती है, क्योंकि इनको ब्लड में तैरते हुए आना पड़ता है। ब्लड अगर वाटर है तो कहीं ना कहीं रजिस्ट करता होगा, रोकता होगा उसको। उस अगर आपको पानी में दौड़ने को कहा जाए और आपको खाली जमीन में दौड़ने को कहा जाए तो आप किस पे तेज दौड़ेंगे? स्पेस जमीन में, खाली जमीन पे। वैसे ही ये वाटर में दौड़ रहे हैं। अब जब ये वाटर में दौड़ रहे हैं तो समझ लेते हैं दोनों पैर हैं, तो ये वाटर में दौड़ रहे हैं तो ये बहुत फास्ट नहीं दौड़ पाते हैं। जब वाटर में, जब वेल फिल्ड वेंट्रिकल्स होते हैं, तो हमें जो फिजियोलॉजिकल हम पढ़ते हैं, जिस साउंड को हम लोग फिजियोलॉजिकल मानक मानते हैं, उसको हम लोग हमें वो साउंड है जो ब्लड में तैर कर आए, उस साउंड को हम नॉर्मल मानते हैं। लेकिन अगर सेम लीफलेट्स ब्लड यहां ना हो, यहां तक ना हो ब्लड, और ब्लड सिर्फ यहीं तक अंडर फील्ड वेंट्रिकल हो, और अब अगर इनको बंद करना होगा, मतलब ये खाली जमीन पर अब दौड़ रहे हैं, और अगर अब वाटर फील्ड लीफलेट्स के क्लोजिंग के स्पीड को और एयर फील्ड, इस एरिया में एयर फिलिंग है, मतलब ये खाली है, इसके स्पीड को कोरिलेट किया जाए तो आपको क्या लगता है कौन से वाले कंडीशन में लीफलेट्स ज्यादा इजीली और ज्यादा फास्ट आएंगे आपस में टकराने के लिए? वेंट्रिकुलर अंडर फिलिंग। तो एक तो ये कारण है, दूसरा क्या है कि जब वेट होता है लीफलेट्स तो वेट पार्टिकल्स आपस में टकराते हैं तो साउंड बहुत तेज नहीं आता है, लेकिन जब ड्राई पार्टिकल्स आपस में टकराते हैं तो साउंड बहुत तेज आता है। तो ये लीफलेट्स ड्राई होते हैं उस समय, जब यहाँ तक ब्लड आता ही नहीं है तो ये भी एक कारण है। लेकिन प्रमुख कारण क्या है कि अगर ये ब्लड में होंगे तो इनका स्पीड स्लो हो जाता है क्लोज होने का, तो उससे जो साउंड होता है उसको हम लोग फिजियोलॉजिकल मानते हैं। लेकिन अगर वेंट्रिकल्स अंडर फिल्ड हो और ये जो स्पेस में जो ये आकर क्लोज होते हैं और ये जो फास्ट आपस में टकराने का साउंड है, उससे साउंड लाउड साउंड जनरेट होता है। तो ये क्या है? लाउड साउंड का एक कारण है अंडर फिल्ड वेंट्रिकल्स। और अंडर फिल्ड वेंट्रिकल्स कैसे हो सकते हैं? अंडर फिल्ड वेंट्रिकल्स क्या कारण हो सकते हैं कि अंडर फिल्ड वेंट्रिकल्स हो? सोचो, अगर किसी का कार्डियक रेट है 70 नॉर्मल, उस पेशेंट का कार्डियक रेट 110 कर दिया जाए, वेंट्रिकल फिल हो पाएगा पूरा? नहीं समझ में आया सवाल? जैसे अगर ये आ गया, अगर हम लोग माने कि ये सिस्टोलिक पीरियड है और ये डायस्टोलिक पीरियड है। सिस्टोलिक पीरियड
कितना होता है 0 पॉइंट वेंट्रिकुलर सिस्टोल हम लोग ले रहे हैं, सिस्टोलिक पीरियड 0.3 और डायस्टोलिक पीरियड 0.5। अब अगर ये 0.8 सेकेंड हो गया तो 0.1 सेकेंड में एक कार्डियक साइकिल हुआ। अब अगर हर बार 0.8 सेकेंड पर ही एक कार्डियक साइकिल होगा तो 1 मिनट में 70 से 72 बार ही कार्डिया बीट कर पाएगा। और 0.5 सेकेंड तक वेंट्रिकल ओपन रहेगा नॉर्मली, तो ब्लड यहां से फिल हो पाएगा, कंप्लीट फिलिंग हो पाएगी। लेकिन अगर वेंट्रिकल 0.5 सेकेंड, डायस्टोलिक पीरियड 0.5 सेकेंड तक हो ही ना, ये घटकर 0.3 सेकेंड आ जाए, मतलब ये कम हो गया, यहां से सिस्टोल शुरू हो जाएगा फिर से। तो ये जो ड्यूरेशन है, ये वेंट्रिकुलर ड्यूरेशन, वेंट्रिकुलर डायलेशन ड्यूरेशन हाफ हो गया, 3 हो गया। अब 0.3 सेकेंड में ही वेंट्रिकल नहीं फिल हो सकते हैं, जो नॉर्मली 0.5 सेकेंड में, 0.6 सेकेंड में फिल होते हैं। तो ये आधा वेंट्रिकल ही भरेगा, और तो ये क्या हो जाएगा, अंडरफिल्ड वेंट्रिकल। और ये अंडरफिल्ड वेंट्रिकल यहां से पंप होगा, ब्लड पंप होगा। तो सब मिलाकर, और ये जो अब अगर ये 0.3 और 0.3, अब टोटल कार्डियक साइकिल कितने की हुई, 0.6 सेकेंड।